बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज रात से हफ्ता 20 अप्रैल और आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान भी मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मज़ीद तूफ़ानी बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हों। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर दें। बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक मुल्क के ज़्यादातर बालाई, वस्ती और मगरबी इलाकों में तूफ़ानी बारिशों के सिलसिले जारी हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में सबसे ज़्यादा बारिश लिया में 45 मिलीमीटर रिकॉर्ड हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान भी कश्मीर के बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार समेत बालाई पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधियों के साथ मज़ीद तूफ़ानी बारिश और ज़ालाबारी का इम्कान। जबकि वस्ती जनूबी पंजाब और कोयटा समेत शुमाल मगरबी बलोचिस्तान में भी आज रात तक कहीं कहीं मज़ीद बारिशों के इम्कानात मौजूद रहेंगे। नाज़रीन, वस्ती जनूबी पंजाब, कराची समेत सुबह सिंध और बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में कल से आने वाले चंद रोज़ के लिए मौसम खुश्क होगा। ताहम 24 से 25 और 26 से 27 अप्रैल के दौरान नए ताकतवर मगरबी सिलसिले के ज़रिए असर बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा समेत मुल्क के मुख्तलिफ बालाई मगरबी इलाकों में और 25-26 अप्रैल से सुबह पंजाब के मुख्तलिफ बालाई, वस्ती जनूबी इलाकों में और कराची समेत सुबह सिंध के बाज़ इलाकों में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ मज़ीद बारिश और ज़ालाबारी का इम्कान। मतलब अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।